بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كل ولي الحجة ابن الحسن صلواتك وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل الساعة قائدا و ناصرا و دلیلا و عینا حتی تسکنه ارزک توعا فيها طبيلا. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليك يا أبا عبد الله السلام عليك يا ابن رسول الله السلام عليك يا خيرة الله وابن خيرته السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين وابن سيد الوصيين السلام عليك يا ابن فاطمة سيدة نساء العالمين السلام عليك يا ثار الله وابن ثاره والوتر الموتور السلام عليك وعلى الأرواح التي حلت بفنائك عليكم مني جميعا سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار يا أبا عبد الله لقد عظمت الرزية وجلت وعظمت المصيبة بك علينا وعلى جميع أهل الإسلام وجلت وعظمت مصيبتك في السماوات على جميع أهل السماوات فلعن الله أمة أسست أساس الظلم والجور عليكم أهل البيت ولعن الله أمة دفعتكم عن مقامكم وأزالتكم عن مراتبكم التي رتبكم الله فيها ولعن الله أمة قتلتكم ولعن الله الممهدين لهم بالتمكين من قتالكم برئت إلى الله وإليكم منهم ومن أشياعهم وأتباعهم وأوليائهم يا أبا عبد الله إني سلم لمن سالمكم
وحرب لمن حاربكم إلى يوم القيامة. ولعن الله على زياد وعلى مروان، ولعن الله بني أمية قاطبه، ولعن الله ابن مرجانه، ولعن الله عمر بن سعد، ولعن الله شمرا، ولعن الله أمة أسرجت وألجمت وتنقبت لقتالك. بأبي أنت وأمي لقد عظم مصاحبك، فأسأل الله الذي أكرم مقامك وأكرمني بك أن يرزقني طلب ثارك مع إمام منصور من أهل بيت محمد صلى الله عليه وآله. اللهم اجعلني عندك وجيها بالحسين عليه السلام في الدنيا والآخرة. يا أبا عبد الله، إني أتغرب إلى الله وإلى رسوله وإلى أمير المؤمنين وإلى فاطمة وإلى الحسن وإليك بمضالاتك وبالبراءة ممن قاتلك ونسب لك الحرب، وبالبراءة ممن أسس أساس الظلم والجور عليكم، وأبرأ إلى الله وإلى رسوله ممن أسس أساس ذلك وبنى عليه بنيانه وجرى في ظلمه وجوره عليكم وعلى أشيائكم. بريت إلى الله وإليكم منهم، وأتغرب إلى الله ثم إليكم بمضالاتكم ومضالات وليكم وبالبراءة من أعدائكم والناصبين لكم الحرب، وبالبراءة من أشيائهم وأتباعهم. إني سلم لمن سالمكم، وحرب لمن حاربكم، وولي لمن والاكم، وعدو لمن عاداكم. فأسأل الله الذي أكرمني بمعرفتكم ومعرفة أوليائكم ورزقني البراءة من أعدائكم أن يجعلني معكم في الدنيا والآخرة، وأن يثبتني عندكم قدم صدق في الدنيا والآخرة. وأسأله أن يبلغني المقام المحمود لكم عند الله، وأن يرزقني طلب ثاري مع إمام هدى ظاهر ناطق بالحق منكم. وأسأل الله بحقكم وبالشأن الذي لكم عنده أن يعطيني بمصابي بكم أفضل ما يعطي مصابا بمصيبته، مصيبة ما أعظمها وأعظم رزيتها في الإسلام وفي جميع السماوات والأرض. اللهم اجعلني في مقامي هذا ممن تناله منك صلوات ورحمة ومغفرة. اللهم اجعل محياي محيا محمد وآل محمد، ومماتي ممات محمد وآل محمد. اللهم إن هذا يوم تبركت به بنو أمية وابن آكلة الأكباد، اللعين ابن اللعين على لسانك ولسان نبيك صلى الله عليه وآله، في كل موطن وموقف وقف فيه نبيك صلى الله عليه وآله.
اللهم لعن أبا سفيان ومعاوية ويزيد ابن معاوية عليهم منك اللعنة أبد العابدين. وهذا يوم فرحت به آل زياد وآل مرهاد بقتلهم الحسين صلوات الله عليه. اللهم فضاعف عليهم اللعن منك والعذاب الأليم. اللهم إني أتقرب إليك في هذا اليوم وفي موقفي هذا وأيام حياتي بالبراءة منهم واللعنة عليهم وبالمبالاة لنبيك وآل نبيك عليه وعليهم السلام. اللهم لعن أول ظالم ظلم حق محمد وآل محمد وآخر تابع له على ذلك. اللهم لعن العصابة التي جاهدت الحسين وشايعت وبايعت وتابعت على قتله. اللهم لعنهم جميعا. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. اللهم خص أنت أول ظالم باللعن مني وابدأ به أولا ثم العن الثانية والثالثة والرابع. اللهم العن يزيد خامسا والعن عبيد الله بن زياد وابن مرجان وعمر بن سعد وشمرا وآل أبي سفيان وآل زياد وآل مروان إلى يوم القيامة. اللهم لك الحمد حمد الشاكرين لك على مصابهم. الحمد لله على عظيم رزيتي. اللهم ارزقني شفاعة الحسين يوم الورود وثبتني قدم صدق عندك مع الحسين وأصحاب الحسين الذين بذلوا نهجهم دون الحسين عليه السلام. भरोसा नहीं है
भी गिरता है इस गम में आंसू, कोई बेकार जाता नहीं है। आओ रो लें शहे करबला को, है जिंदगी का भरोसा नहीं है। जब जले होंगे खैमे हरों के, जब छीनी होंगी सर से रिदाएं, जब जले होंगे खैमे हरों के, जब छीनी होंगी सर से रिदाएं, क्या बनी होगी सैदानियों पर, समा दिल से जाता नहीं है। आओ रो लें शहे करबला को, जिंदगी का है जिंदगी का भरोसा नहीं। बहरे ताज़ीम उठो ऐ अकबर, परदादारी करो मेरे दिल बर। बहरे ताज़ीम उठो ऐ अकबर, परदादारी करो मेरे दिल बर। आ रही है सवारी फूफी की, आ रही है सवारी फूफी की, जिसका कोई सहारा नहीं है। आओ रो लें शहे करबला को, जिंदगी का है जिंदगी का भरोसा नहीं है। करबला में जो जाएगी ज़ैनब, क्या बताएगी भाई को ज़ैनब। करबला में जो जाएगी ज़ैनब, क्या बताएगी भाई ज़ैनब। छुटके जिंदा से जो आ रहे हैं, छुटके जिंदा से जो आ रहे हैं, उनमें प्यारी सकीना नहीं है। आओ रो लें शहे करबला को, जिंदगी का है जिंदगी का भरोसा नहीं है।
जब मदीने में जाएगी ज़ैनब, क्या बताएगी सुग़रा को ज़ैनब, जब मदीने में जाएगी ज़ैनब, क्या बताएगी सुग़रा को ज़ैनब। वो निशाने रसन बाजुओं पर, वो निशाने रसन बाजुओं पर, नील अब तक भी छूटा नहीं है। आओ रोले शहे करबला को, जिंदगी का है जिंदगी का भरोसा नहीं है। जो भी गिरता है इस गम में आंसू, कोई बेकार जाता नहीं है। आओ रोले शहे करबला को। صلوات الله محمد وعلى محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد رحم الله من قرأ الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. والصلاة والسلام والتحية والإكرام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، اللهم صل على محمد والصلاة والسلام والتحية والإكرام على أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الغر الميامين سيما بقية الله في الأراضين روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفدا. اللهم عجل لوليك الفرج ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا. صلوات پڑھیں محمد اور آل محمد پر. اللهم صل على محمد وآل محمد. اصحاب کی زندگی کے حوالے سے الحمدللہ بحق محمد وآل محمد علیہ السلام، یہ تیسرے صحابی اہل بیت ہیں جن کا ذکر میں آپ کی خدمت میں کر رہا ہوں. آج میں تذکرہ کروں گا انشاءاللہ حضرت عمار یاسر کا. قرآن مجید کی جو آیہ شریفہ میں نے آپ کی خدمت میں پیش کی ہے، اس میں اللہ نے اصحاب کے متعلق فرمایا ہے کہ محمد اللہ کے رسول ہیں اور جو لوگ ان کے ساتھ ہیں وہ کافروں پر سخت ہیں لیکن آپس میں ایک دوسرے کے لیے مہربان ہیں. تراہم رکعان سجدا، جب تم انہیں دیکھو گے تمہیں وہ رکوع یا سجود کی حالت میں، سجدے کی حالت میں نظر آئیں گے. عزیزان محترم، ایک روایت سے بات شروع کرتا ہوں. آپ نے نام سنا ہوگا، ایک بہت بڑے عالم دین اہل سنت کے گزرے ہیں جن کا نام تھا امام احمد بن حنبل. حنبلی فرقے کے یہ امام ہیں. ایک دن ان کے بیٹے نے ان سے سوال کیا کہ بابا یہ بتائیے، رسول اللہ سب سے زیادہ کس صحابی سے محبت کرتے تھے؟ باپ نے بیٹے کو بتایا کہ فلاں صحابی سے.
बेटे ने फिर कहा कि बाबा ये बताइए सबसे ज़्यादा किसको चाहते थे। बाप ने फिर दूसरे साहबी का नाम बता दिया। फिर बेटे ने पूछा कि बाबा मैं पूछना चाहता हूँ सबसे ज़्यादा किससे मोहब्बत करते थे। इसका मतलब ये बेटा जो बार बार पूछ रहा है इसका मकसद भी शायद यही है कि किसी ख़ास ज़ात के बारे में सुनना चाहता है। कहता है बाबा सबसे ज़्यादा किससे मोहब्बत करते थे। इन्होंने तीसरे सहाबी का नाम बता दिया। इसी तरह सात सहाबियों के नाम इन्होंने बताए इमाम अहमद बिन हम्बल ने। बेटे ने परेशान होकर के एक सवाल किया कि बाबा आप सबका नाम बता रहे हैं ये बताइए इसमें अली कहाँ है। इसका मतलब ये है कि ये इंतज़ार कर रहा है कि शायद बाप अब अली का नाम लेंगे, अब अली का नाम लेंगे, अब अली का नाम लेंगे कि रसूल सबसे ज़्यादा अली से मोहब्बत करते थे। पूछ क्या रहा है, सवाल क्या है, बाबा रसूल सबसे ज़्यादा किस सहाबी से मोहब्बत करते थे, और बाप सहाबियों के नाम बता रहा है। जब बेटा थक गया पूछते पूछते तो बाप से कहता है बाबा ये बताइए कि इसमें अली कहाँ हैं, आपने अली का नाम क्यों नहीं बताया। तो बाप ने जो जुमला कहा है वो बेहतरीन जुमला है। बाप कहता है कि बेटा तुम सहाबियों के बारे में पूछ रहे हो, तुमने रसूल के नफ्स के बारे में कहाँ पूछा है। अली सहाबी कहाँ, वो तो रसूल का नफ्स थे। सलावात पढ़े मोहम्मद और आले मोहम्मद पर, अल्लाहुम्मा सल्ले अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। ज़ाहिर सी बात है कि अब सहाबियों के बारे में तो फ़ज़ाइल को जो मैं शुरू करता हूँ वो भी सहाबियों के हवाले ही से, कोई बात, कोई रवायत या कोई ख़ास पॉइंट आपकी खिदमत में पेश करके ही बात शुरू होगी इंशाअल्लाह। अज़ीज़ाने मोहतरम, हज़रत अम्मार यासिर सहाबी हैं रसूल के और बहुत बड़े मुहिब अहले बैत हैं, अहले बैत के ख़ास चाहने वाले हैं। इनकी ज़िंदगी पूरी इताअत रसूल में गुजरी है। हज़रत अम्मार यासिर, अम्मार इब्न यासिर, इनके बाप का नाम हज़रत यासिर था। इनके बाप और माँ वो हैं कि बाप यासिर वो हैं कि जो इस्लाम के मर्दों में सबसे पहले शहीद हैं, और इनकी माँ जिनका नाम है सुमैया ये वो हैं कि जो इस्लाम की पहली शहीद औरत हैं। ये फ़ख्र हासिल है हज़रत अम्मार यासिर को। ये मक्के के रहने वाले नहीं हैं, मदीने के रहने वाले नहीं हैं, ये रहने वाले हैं यमन के। इनका एक भाई था जो सरज़मीन अरब पर आया था और फिर वापस घर गया ही नहीं। चार भाई थे। जब ये भाई कई साल तक अपने घर वापस नहीं पहुंचा तो माँ परेशान हो गई। यमन में रहते हैं सब के सब, अभी हज़रत अम्मार की विलादत नहीं हुई है, अभी बीबी सुमैया से यासिर की शादी नहीं हुई है, ये सब अभी यमन में रहते हैं। एक दिन माँ ने अपने तीन बेटों से कहा, जिनमें एक हैं यासिर, दूसरे हैं हर्स या हुरैस, और तीसरे हैं मालिक, इनसे कहा कि जाओ जाकर के अपने भाई को तलाश करो, तुम्हारा भाई नहीं आया है, लगता है कहीं खो गया है। ये तीनों ढूंढते हुए मक्के में आए, कुछ दिनों तक ढूंढते रहे लेकिन भाई नहीं मिला। इनमें से दो भाई तो वापस चले गए लेकिन हज़रत यासिर मक्के में ठहर गए कि अब मैं मक्के ही में रहूँगा। मक्के में रहते हैं, कुछ दिनों के बाद एक खातून से शादी कर ली जिनका नाम है बीबी सुमैया। हज़रत यासिर, कुछ दिनों के बाद बेटा पैदा हुआ जिनका नाम है हज़रत अम्मार। फिर एक और बेटे पैदा हुए जिनका नाम है अब्दुल्ला। बहरहाल हज़रत अम्मार एक दिन एक रास्ते से गुज़र रहे हैं, अभी इस्लाम नहीं आया, ये इस्लाम आने की ऐलान रसालत रसूलुल्लाह ने जब फरमाया उससे पहले की बात है। अम्मार एक घर के सामने से गुज़रे कि जो एक शख्स का घर है कि जिसका नाम है अरकम। अम्मार ने देखा कि अरकम के दरवाज़े पर एक शख्स खड़ा है, किनका दोस्त खड़ा है जिसका नाम है सुहैब। इन्होंने पूछा सुहैब तुम यहाँ क्या कर रहे हो। सुहैब कहता है कि अम्मार किसी से बताना नहीं, इस घर के अंदर मोहम्मद हैं, बड़ी अच्छी अच्छी बातें करते हैं। अम्मार पूछते हैं ये मोहम्मद कौन है। सुहैब कहता है कि आओ उनकी बातें सुनो, समझ जाओगे कि ये कौन है। सुहैब अम्मार को ले करके घर के अंदर गए। जब अंदर पहुँचे अम्मार एक किनारे बैठ गए, रसूल के सामने कुछ लोग बैठे हैं, रसूल अल्लाह उनको अल्लाह के बारे में बता रहे हैं।
अल्लाह की तौहीद के बारे में बता रहे हैं, लोग बड़े खुश हो रहे हैं। अम्मार ने सुना कि ऐसे जालिमाना माहौल में, ऐसी जहालत भरे माहौल में ये कौन है जो इतनी खूबसूरत बातें कर रहा है, इतनी अच्छी अच्छी बातें कर रहा है। ये खो गए रसूल अल्लाह की बातों में, इन्हें एहसास ही नहीं हुआ कि ये कितनी देर तक रसूल के पास बैठे रहे। हमारे नबी के बात करने का यही मौजज़ा था कि जब लोग बैठते थे किसी को वक्त का अंदाज़ा ही नहीं होता था। इतने प्यार भरे लहजे में और इतनी प्यारी बातें हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुआ करती थी। काफ़ी देर बाद अम्मार उठे कि अब घर जाना है। अम्मार घर में आए और आ करके अपने माँ बाप से बताने लगे। माँ बाप ने पूछा कहाँ गए थे, बड़ी देर हो गई, तुम तो बहुत जल्दी घर आ जाते थे। अम्मार कहते हैं कि आज मैं ऐसे अजीम शख्स से मिल करके आ रहा हूँ कि मैंने उससे अजीम इंसान अपनी ज़िंदगी में नहीं देखा। अब अम्मार ने बताना शुरू किया जो रसूल से सीख करके आए थे। अम्मार के माँ बाप बड़े खुश हुए। माँ बाप कहते हैं कि अम्मार तुम जाया करो, बैठा करो, उनकी बातें सुना करो। दूसरे दिन अम्मार आए और कलमा पढ़ करके मुसलमान हो गए। फिर अम्मार अपने माँ बाप को आकर के बताते हैं कि आप भी चलें और चलकर मुसलमान बन जाएं। माँ बाप भी कलमा पढ़ करके मुसलमान बन चुके हैं। अब सुनिए, इधर ये मुसलमान हुए, ये बात मक्के में फैल गई। अबू जहल जो उस वक्त सबसे बड़ा दुश्मन था रसूल अल्लाह का, अबू जहल, अबू लहब, अबू सुफियान, अतबा, उतैबा, शैबा, ये कुछ सरदार थे जो बड़े दुश्मनों में आते थे रसूल अल्लाह के। अबू जहल इनके घर के करीब में रहता था। अबू जहल ने इन्हें अपने ग़ुलामों के साथ इनके घर पर पहुंचा और कहता है कि तुम लोग जिस मोहम्मद के पास जाते हो वहाँ जाना बंद कर दो, तुम लोग उनका कलमा पढ़ना बंद कर दो, उनके खुदाओं उनके खुदा का कलमा पढ़ना बंद कर दो, बल्कि हमारे खुदाओं की पूजा किया करो। हज़रत अम्मार यासिर, हज़रत यासिर, हज़रत सुमैया, हज़रत अम्मार उसकी बातों को नहीं सुनते हैं। दूसरे दिन फिर अबू जहल आता है। तीसरे दिन जब आता है तो अब इन्हें टॉर्चर करना शुरू करता है। अपने ग़ुलामों के साथ, दोस्तों के साथ आता है और इन्हें ज़मीन पर लिटा देता है। यासिर को, सुमैया को, अम्मार को और अब्दुल्ला को कोड़े मारता है, जलते हुए गर्म पत्थर इनके ऊपर रख देता है। रवायतों में लिखा है कि बीबी सुमैया के को और हज़रत यासिर को उसने लोहे की जलती हुई ज़रा पहना दी थी, और जब वो ज़रा निकाली गई तो इन दोनों अजीम बुज़ुर्गों की खाल साथ में निकल आई थी, हज़रत सुमैया और हज़रत यासिर की जिस्म की खाल निकल आई थी उसके साथ में। एक दिन अबू जहल आया और आकर के कहता है, अपने दोस्तों से कहता है कि सुमैया को और यासिर को ज़मीन में बांध दो। रवायतों में लिखा है कि ज़मीन में बांध दिया गया। इसने एक नेज़ा उठाया, नेज़ा लेकर के आया और आ करके सुमैया से कहता है कि तुम पर हमने इतनी सख्तियाँ की, इतना मारा पीटा, सब कुछ कर डाला, आग डाल दी, सब कुछ कर डाला, लेकिन तुम लोग फिर भी इस्लाम क्यों नहीं छोड़ देते, तुम लोग फिर भी मोहम्मद का कलमा पढ़ते हो, फिर भी मोहम्मद के खुदा का कलमा पढ़ते हो, तुम लोग छोड़ क्यों नहीं देते। अल्लाह अकबर, क्या जवाब दिया है हज़रत सुमैया ने। ज़ाकरीन ये जवाब बयान किया करते हैं। हज़रत सुमैया फरमाती हैं कि ऐ अबू जहल सुन, ना कोई रोना, ना चिल्लाना, ना कोई घबराहट, ना कोई शिकायत, इतनी तकलीफ़ें सहने के बाद भी ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, ये कलमा ज़बान पर जारी है। जैसे जैसे कोड़े पड़ते हैं वैसे वैसे ये कलमा पढ़ते चले जाते हैं। ये घराना बड़ा अजीम घराना है हज़रत यासिर, हज़रत सुमैया और हज़रत अम्मार और हज़रत अब्दुल्ला का। जैसे ही वो कहता है कि इतना मैंने तुम्हारे ऊपर तुमको टॉर्चर किया, तुम पर सख्तियाँ की, फिर भी तुम कलमा नहीं छोड़ते, हज़रत सुमैया कहती हैं कि अबू जहल सुन, जब तू बर्तन ख़रीदने के लिए जाता है, मिट्टी के बर्तन, तो ये बता कि क्या तू ऐसे ही उठा लाता है या उसे चेक करता है, उसे देखता है, उस पर गौर करता है। कहता है कि नहीं, ऐसे नहीं लेकर आता हूँ, मैं पहले उसे देखता हूँ हर तरफ से कि वो पक्का है कि नहीं। सुमैया पूछती है कि मिट्टी का बर्तन पकता कब है, मजबूत कब होता है। वो कहता है जब उसे आग में डाला जाता है तब मिट्टी का बर्तन पकता है और मजबूत होता है।
सुमैया कहती हैं तू हमसे पूछता है कि तूने आग डाली, तूने टॉर्चर किया, तूने कोड़े मारे, तूने जुल्म किया, हम कलमा क्यों नहीं छोड़ते, हम ईमान क्यों नहीं छोड़ते। सुन, ये तो तू भी मान गया ना कि जब तक मिट्टी के बर्तन को आग में ना डाला जाए, जब तक बर्तन मजबूत नहीं होता, तो मैं इस बात पर यकीन रखती हूँ जब तक मोमिन को मुश्किलों में ना डाला जाए, मोमिन का ईमान मजबूत नहीं होता है। सलावात पढ़े मोहम्मद और आले मोहम्मद पर। जैसे ये जुमला सुना, अबू जहल तिलमिला गया, जो हाथ में नेजा था सुमैया के पेट में दाखिल कर दिया। बीबी सुमैया की शहादत हो गई। उसके बाद वही नेजा निकालता है और यासिर के बदन में दाखिल कर देता है। हज़रत यासिर की भी शहादत हो गई। हज़रत अम्मार यहाँ मौजूद नहीं है। उसके बाद अपने ग़ुलाम से कहता है तीर कमान लेकर आओ। तीर को कमान में जोड़ता है और अम्मार के छोटे भाई अब्दुल्ला को मारता है। हज़रत अब्दुल्ला भी शहीद हो जाते हैं। अम्मार थोड़ी देर के बाद आए, जब ये हालत देखी तो रसूलुल्लाह के पास आए। हमारे नबी जो हमेशा इस फैमिली से कहा करते थे सब्र करो, सब्र करो, अब हमारे नबी आए और देखा, देखकर हमारे नबी बहुत रोए। और अम्मार ने क्या देखा कि अम्मार के घर को भी जला दिया गया है। इतनी तकलीफ़ें उठाने के बाद भी ना ईमान छोड़ा ना अपनी इबादतें छोड़ी। एक मुसलमान को आज सोचना ज़रूरी है कि ज़रा सा पेट में दर्द हुआ नमाज छोड़ दी। आज का मुसलमान इबादत करने के बहाने नहीं ढूंढता, इबादत छोड़ने के बहाने ढूंढता है। ये सच्चाई है, सच्चाई है ये, इसे कोई इनकार नहीं कर सकता। कोई बहाना मिले और इबादत छोड़ दें। कुरान ने ऐसे नमाजियों के ऊपर नफरीन की है, पसंद नहीं किया है कि जो नमाज को भी बोझ समझ करके पढ़ा करते हैं। हाँ हजीदान मोहतरम, ऐसे नमाजी जो अल्लाह की इबादत को, अल्लाह ने इतना कुछ दिया है, लेते वक्त बड़ा खुश है। जब अल्लाह बुलाता है कि थोड़ी देर आकर के मुझसे बातें कर लो, बड़े बड़े लोगों से मीटिंगें करेगा, सब कुछ करेगा, घंटों बैठेगा, बड़ा मज़ा आएगा, अल्लाह से बात करने में मज़ा नहीं आता। यही तो बात हुई ना कि जिसका इबादत में दिल ना लगे, मतलब क्या है कि उसको अल्लाह से यानी अपने खालिक से, अपने राज़िक से बात नहीं करना चाहता। और जो लोग कुछ कर नहीं सकते उनसे बात करने में इतना दिल लग रहा है, सोचने की बात। बहर मैं आगे बढ़ाता हूँ अपनी गुफ्तगू को, क्योंकि मैं आज हज़रत अम्मार की बायोग्राफी आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। हज़रत अम्मार यासिर, रवायतों में लिखा है कि एक दिन अबू जहल आया, हज़रत अम्मार अकेले मिल गए, अपने ग़ुलामों से कहता इन्हें बांध दो। हज़रत अम्मार को पकड़ करके बांध दिया गया। जैसे ही ये जुल्म करने के लिए आगे बढ़ा, इसके हाथ में एक अंगूठी थी, अबू जहल के हाथ में अंगूठी थी, वो अंगूठी तंग होना शुरू हो गई, खुद ब खुद तंग होना शुरू हो गई, पतली होना शुरू हुई और इसकी उंगली दबने लगी। जब इसे तकलीफ़ पड़ी तो इसने महसूस किया कि जो कमीज़ पहने, जो कुर्ता पहने, वो कुर्ता भी इसके बदन पर इसको दबा रहा है। ये समझ गया कि मोहम्मद सच्चे नबी हैं। और उसके बाद इसने अम्मार को, अपने ग़ुलामों को हुक्म दिया कि खोल दो। अम्मार को खोला गया। अम्मार से कहता है कि अम्मार मैं मुश्किल में हूँ, मेरी मुश्किल तुम ही हल कर सकते हो, मुझे पता है, आओ मेरी उंगली से ये अंगूठी बाहर निकाल दो, मुझे बहुत दर्द हो रहा है। अम्मार आगे बढ़े। सोचिए आप, करीम नबी का मेहरबान सहाबी है, इतना जुल्म देख चुके हैं, मौका तो अच्छा था ना बदला लेने का, लेकिन नहीं। दुश्मन को माफ़ कर देना, ये हमारे नबी की सीरत से सीखा है। आगे बढ़े, उसके हाथ से अंगूठी उतार दी, उसके जिस्म से कुर्ता अलग कर दिया और कहा जाओ तुम आराम में हो। अबू जहल कहता है कि मैं तुम्हें छोड़ता हूँ, आज मैं तुम्हें मारूंगा नहीं, लेकिन ये राज तुम किसी से ना बताना, वरना लोग मोहम्मद के सामने जाकर कलमा पढ़ना शुरू कर देंगे। और दूसरी कंडीशन ये है कि मक्का छोड़ करके कहीं और चले जाओ। हज़रत अम्मार सीधे रसूलुल्लाह की खिदमत में आए। और फिर जो एक ग्रुप जा रहा था मुसलमानों का, अफ्रीका आ रहा था, हबशा जिसे कहते हैं, या इथियोपिया, अफ्रीका के मुल्क इथियोपिया में, उन लोगों के साथ ये हबशा आ गए। हबशा जिसे उस ज़माने में हबशा, आज जिसे इथियोपिया कहा जाता है, इथियोपिया आ गए। और उसके बाद फिर कुछ दिनों बाद वापस भी चले गए। हज़रत अम्मार वो शख्सियत हैं कि हमारे नबी ने जब हिजरत की है तो हमारे नबी के साथ इन्होंने हिजरत फरमाई है, आए हैं। रवायतें बताती हैं जब मस्जिद कुबा बन रही है, हमारे नबी सारे लोगों के साथ, सारे मुसलमान बड़े जोश में हैं और मस्जिद तैयार हो रही है।
सारे लोग एक एक पत्थर उठाते हैं मस्जिद बनाने के लिए, अम्मार दो पत्थर उठाते हैं और कहते हैं कि इसमें एक पत्थर मैंने अपनी तरफ से उठाया है, एक मैंने अपने नबी की तरफ से उठाया है। रसूलुल्लाह से कहते हैं, या रसूलुल्लाह, आपके माथे पर मैं पसीना नहीं देख सकता, आप आराम करें, आपकी तरफ से पत्थर मैं उठाऊंगा। खुद रसूलुल्लाह बजाते खुद उसमें मस्जिद की तामीर में हिस्सा ले रहे थे। इतनी मोहब्बत है, ऐसे आशिक रसूल हैं, हमारी जान क़ुरबान ऐसे आशिक रसूल सहाबियों के ऊपर। मेरे अजीज़ों, रवायतों में लिखा है, ये हज़रत अम्मार यासिर हैं, आ गए रसूल की खिदमत में रहे। एक दिन एक जंग में रसूलुल्लाह गए। देखिए, एक क्वालिटी जो अम्मार को हासिल है ना, वो इमामों के अलावा और किसी को नहीं हासिल है, सहाबियों में किसी को नहीं है। मासूमीन को ये क्वालिटी मिली, ये इम्तियाज़ और ये फ़ख्र मिला है, ये पावर मिला है और किसी को नहीं। लेकिन अम्मार इस सिफत में, ये सिफत हासिल करने वाले सहाबियों में से एक सहाबी हैं, ये सिफत हासिल करने वाले एक अकेले सहाबी हैं। वो सिफत क्या है, वो खूबी क्या है, वो अच्छाई क्या है? एक जंग में रसूलुल्लाह तशरीफ़ ले गए, लोगों को प्यास लगी, हमारे नबी ने अम्मार को भेजा, जाओ अम्मार पानी लेकर आओ, लेकिन कुआं बहुत दूर है। अम्मार मश्क लेकर चले पानी लेने के लिए, दूर एक जंगल में पहुंच गए। जैसे ही वहां पहुंचे तो एक भयानक इंसान सामने आ गया और कहता है, अम्मार इस कुएं से पानी नहीं निकालने दूंगा। अम्मार ने तलवार निकाली, जंग किया और उसे कत्ल कर दिया, पानी लिया और वापस आए। हमारे नबी की खिदमत में आए, रसूलुल्लाह ने पूछा, अम्मार क्या हुआ था? रसूल तो रसूल हैं, आलिम गैब हैं, इल्म गैब के मालिक हैं। अम्मार कहते हैं, या रसूलल्लाह, वहाँ एक भयानक आदमी मिला कुएं के पास, उसने मुझे रोका लेकिन मैंने उसे कत्ल कर दिया और पानी लेकर आ गया। रसूलल्लाह फरमाते हैं, वो इंसान नहीं था, वो जिन्नात था जिससे तुमने जंग की है। अजीज़ान मोहतरम, आप गौर फरमाएं, सहाबियों में भी बड़े क्वालिटी वाले हैं। कुछ वो हैं जो सांप देख के डर जाते हैं, कुछ वो हैं कि जो आशिक रसूल और आशिक अहले बैत हैं, अल्लाह ऐसी ताकत अता करता है कि जिन्नातों को भी शिकस्त दे देते हैं। सलावात पढ़े मोहम्मद और आले मोहम्मद पर, अल्लाहुम्म सल्ले अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। रवायतें बताती हैं, हज़रत अम्मार एक दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सवाल किया सहाबियों के सामने, अल्लाहुम्म सल्ले अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। सवाल किया हमारे नबी ने, कौन है कि जिसने आज, सारे सहाबा सारे मुसलमान मस्जिद में बैठे हुए हैं, कौन है जिसने आज अल्लाह के लिए किसी मोमिन की मदद की है और अपनी आबरू बचाने के लिए की है, किसी मोमिन की मदद की है? सब चुप। अमीरुल मोमिन उठकर खड़े हुए, या रसूलल्लाह, ये काम मैंने किया है, आज मैंने ये काम किया है। रसूलल्लाह फरमाते हैं कि अली क्या हुआ था? रसूलुल्लाह मौला अमीरुल मोमिनीन अर्ज़ करते हैं, अब सुनिएगा ये वाकया, बड़ा खूबसूरत वाकया है। अमीरुल मोमिनीन अर्ज़ करते हैं, या रसूलल्लाह, मैं एक रास्ते से गुज़र रहा था, मैंने देखा कि एक यहूदी है, वो यहूदी अम्मार को पकड़े हुए है और अम्मार से अपना कर्ज़ा मांग रहा है। अम्मार परेशान है, कर्ज़दार थे, मार पीट करके उसको भगा भी नहीं सकते थे, अम्मार बड़े बहादुर थे। अम्मार को पकड़े हुए, रोके हुए और अम्मार से अपना कर्ज़ा मांग रहा है। अमीरुल मोमिनीन अर्ज़ करते हैं कि जैसे ही मैं उधर से पास हुआ, अम्मार की नज़र मुझ पर पड़ी, अम्मार ने कहा, या अमीरुल मोमिनीन, आइए मेरी मदद कीजिए, मुझे इस यहूदी से नजात दिलाइए। अमीरुल मोमिनीन अर्ज़ करते हैं, या रसूलल्लाह, मैं जैसे ही आगे बढ़ा, अम्मार ने एक जुमला कहा, या अमीरुल मोमिनीन, इससे सिफारिश ना कीजिएगा कि ये मुझे छोड़ दे, बल्कि उस अल्लाह से दुआ कीजिए जो आपकी दुआ कभी रद्द नहीं करता, उससे दुआ कीजिए कि मेरी मुश्किल हल हो जाए। अमीरुल मोमिनीन ने दुआ की, मेरे अल्लाह, तुझे मोहम्मद और आले मोहम्मद की इज़्ज़त का वास्ता, अम्मार की मुश्किल को हल कर दे। ये कहने के बाद अमीरुल मोमिनीन फरमाते हैं कि ऐ यहूदी, तेरा कर्ज कितना है? उसने अपना कर्ज बताया। अमीरुल मोमिनीन फरमाते हैं, अम्मार का हाथ छोड़। अम्मार का हाथ छोड़ा, यहूदी ने हाथ छोड़ा। अमीरुल मोमिनीन फरमाते हैं, अम्मार सामने जितने पत्थर पड़े इन्हें उठा लो। अम्मार ने पत्थर उठाए, तवज्जो रखिएगा, पत्थर उठाए। अमीरुल मोमिनीन फरमाते हैं, इन्हें गौर से देखो क्या है। अम्मार से पहले यहूदी की नज़र पड़ गई, कहता है, ये तो चमकते हुए सोना है, चमकता हुआ सोना है। जैसे ही
उस यहूदी ने जुमला का बड़ा खुश हो गया। अम्मार कहते हैं, या अमीर मोमिनीन, जितना इसका कर्ज है उससे ज़्यादा ये सोना है, अल्लाह से फिर दुआ कीजिए, अल्लाह मुझे ऐसी ताकत दे कि ये सोना मोम की तरह सॉफ्ट हो जाए, ताकि मैं इसमें से तोड़ करके इस यहूदी को जितना कर्जा है उतना अदा कर दूँ। अली मदद कर रहे हैं और रसूल की खिदमत में ये वाकया बयान हो रहा है। अल्लाह ने अमीरुल मोमिनीन को, अल्लाह ने अम्मार को अली की दुआ की बरकत से ऐसी ताकत दी कि सोना नरम हो गया। अम्मार ने कर्जे के बराबर उसमें से निकाला, यहूदी के हवाले कर दिया। जब यहूदी खुश होकर के सोना लेकर जाने लगा, उसका कर्जा अदा हो गया, तो अब अम्मार ने एक जुमला कहा, या अमीरुल मोमिनीन, अल्लाह से दुआ कीजिए कि इस सोने को वापस फिर पत्थर बना दे। अल्लाह अकबर, वापस फिर पत्थर बना दे। अब देखिए ये वाकया अलग अलग तरीके से, बाज़ रवायतों में हज़रत अम्मार और बाज़ रवायतों में हज़रत मिक़दाद से भी मनकूल है, हज़रत मिक़दाद के हवाले से भी है, लेकिन दोनों का मरजा अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहि सलाम है। दोनों मरजा मतलब जिन्होंने रुजू किया है अमीरुल मोमिनीन से, दोनों ने रुजू किया, दोनों ने वास्ता बनाया अमीरुल मोमिनीन को अपनी मुश्किल के हल होने के लिए। अमीरुल मोमिनीन फरमाते हैं कि ए अम्मार, ये सोना ले जाओ, तुम्हारे काम आएगा। अम्मार कहते हैं, या अमीरुल मोमिनीन, कायनात की दौलत भी आ जाए, जो दौलत मेरे पास है उसका मुकाबला नहीं कर सकती, मेरे दिल में आपकी मोहब्बत है, मेरे लिए वही काफ़ी है, जो अली आज देने वाला मौजूद है वही कल भी मुझे अता कर देगा। सलावत पढ़े मोहम्मद और आले मोहम्मद पर, अल्लाहुम्मा सल्ले अला मोहम्मद। अज़ीज़ान मोहतरम, ये हैं चाहने वाले, ये हैं आशिक अमीरुल मोमिनीन, आशिक रसूलल्लाह, आशिक अहले बैत। अब रवायतों में एक वाकया और लिखा है, हज़रत अम्मार हालात इनके, कभी माली हालत कभी बहुत अच्छी होती है और कभी इतना खैर खैरात करते हैं अल्लाह की बारगाह में कि बिल्कुल घर खाली हो जाता है। हर तरह के हालात से गुज़रते रहते हैं हज़रत अम्मार, बड़े अजीम साहबी हैं हमारे नबी के, मुखलिस साहबी। इसीलिए हमारे नबी ने फरमाया, जन्नत चार सहाबियों की मुश्ताक है, मतलब शौक रखती है कि ये लोग आ जाएं। कौन से चार सहाबी? सहाबियों के बारे में गुफ्तगू हमारे नबी फरमाते हैं, सलमान, अबू ज़र, अम्मार और मिक़दाद। रवायतें बताती हैं कि एक दिन हमारे नबी मस्जिद में हैं, अपने सहाबियों से गुफ्तगू फरमा रहे हैं, अचानक एक मुसाफिर जो भूखा था, परेशान हाल था, सारे सहाबियों का मजमा चीरता हुआ एकदम आगे बढ़ता हुआ रसूल के करीब पहुंच गया। कहता है, अस्सलाम अलैका या रसूल अल्लाह। रसूल ने उसको जवाब दिया, देहाती आदमी कहीं दूर देहात से आया है। रसूल अल्लाह फरमाते हैं, भाई बताओ क्या परेशानी है, कुछ काम है? कहने लगा, हाँ काम है, काम से आया हूँ। रसूल अल्लाह फरमाते हैं, क्या बात है? कहने लगा, पहली बात तो यह कि मैं मुसाफिर हूँ, दूसरी बात यह कि मैं भूखा हूँ, तीसरी बात यह है कि मैं जो अपने साथ सामान यहाँ लाया था वो सब गायब हो गया है, एक कपड़ा जो पहने हूँ बस, इसके अलावा मेरे पास कोई कपड़ा नहीं है। समझ गए आप, मुसाफिर हूँ, वापस जाने का ख़र्चा चाहिए, दूसरी चीज़ भूखा हूँ, खाना चाहिए, तीसरी चीज़ कपड़ा चाहिए। रसूल अल्लाह ने सहाबियों की तरफ देखा, कोई है जो इसकी मदद करे? कोई नहीं आया। इस्लाम का माल ले करके लोग दौलतमंद बन गए? नहीं, मैं जुमला कहा करता हूँ अजीज़ान मोहतरम, इस्लाम ने जिन्हें पाला है वो और होते हैं, और जो इस्लाम को पाले उसे खदीजा कहा जाता है। सलवात पढ़े मोहम्मद और आले मोहम्मद पर, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद। हज़रत रसूल खुदा सवाल कर रहे हैं लेकिन कोई जवाब देने वाला नहीं है, कोई मदद करने के लिए तैयार नहीं इस गरीब की। रसूल अल्लाह ने बिलाल हबशी को बुलाया, बिलाल इधर आओ, इस गरीब मुसाफिर भूखे को लेकर जाओ मेरी बेटी फातिमा के दरवाज़े पर, इसलिए कि फ़ातिमा के दरवाज़े से कोई भी खाली हाथ वापस नहीं जाता। बिलाल हबशी लेकर के आ गए, आवाज़ दी, अस्सलामु अलैकुम या अहले बैत नबुवा, ए नबुवत के अहले बैत आप पर सलाम हो। जनाब सैयदा दरवाज़े के पीछे आई, बिलाल क्या बात है? बिलाल कहते हैं कि शहज़ादी, एक मुसाफिर को लाया हूँ जो भूखा भी है, मुसाफिर भी है, और जिसे लिबास भी चाहिए, आपके बाबा ने भेजा है। जनाब सैयदा देखती हैं कि घर के अंदर तो खाना नहीं है, इमाम हसन इमाम हुसैन ख़ुद भूख से परेशान हैं और अभी थोड़ी देर पहले ही सोए हैं।
एक दुम्बे की, एक भेड़ की एक खाल है घर में, जिसके ऊपर जानवरों को खाना भी खिलाया जाता है और उसे साफ करके उस पर सोने का काम भी लिया जाता है, लेटने बैठने का भी काम लिया जाता है। जनाबे सैयदा ने वो खाल उठाई और ला करके दे दी। ये मुसाफिर कहता है कि मैं भूखा हूँ, मुझे खाना चाहिए, यहाँ घर में खाना नहीं है। जनाबे सैयदा ने नहीं बताया कि हमारे घर में खुद खाना नहीं है, नहीं, ये इनकी शान नहीं है। किसी को खाली हाथ वापस नहीं करते ये अहले बैत। वो कहता है मैं भूखा हूँ, मुझे खाना चाहिए, मुझे लिबास चाहिए, मुझे सफ़र का ख़र्चा चाहिए। जनाबे सैयदा सलाम अलैहा उस खाल को वापस रख देती। रसूलल्लाह की एक फूफी हैं हज़रत सफ़िया, हज़रत सफ़िया ने जनाबे फ़ातिमा ज़हरा सलाम अलैहा को तोहफ़े में, गिफ्ट में एक सोने की चेन दी थी, सोने का हार दिया था, कुछ भी कह लीजिए आप। जनाबे सैयदा ने वो हार उतारा, ले जाओ अपनी ज़रूरत पूरी कर लो। जाहिर सी बात है, अब सोने की चैन मिल गई है, हार मिल गया है, कुछ रवायतों में एक हार था, कुछ रवायतों में सोने का हार था, जो भी था कीमती। वो ले करके मुसाफिर कहता है कि आपने मुझे ये दिया है। जनाबे सैयदा फरमाती है तुम्हारी ज़रूरतें पूरी हो जाएंगी। वो ले करके वापस फिर मस्जिद में आ गया, हार को अपने हाथ में उठाता और कहता कोई है जो इसे ख़रीद ले, मुझे इसके बदले में बस यही तीन चीज़ें चाहिए, सफ़र का ख़र्चा, खाना और कपड़ा, एक कपड़ा, एक जोड़ कपड़ा जो मेरे लिए काफ़ी हो, बस इतना ही चाहिए। हज़रत अम्मार यासिर उठे, करीब आए। उस वक्त अम्मार के हालात अच्छे थे, बेहतर हालात थे। हज़रत अम्मार आए, अपने ग़ुलाम को इशारा किया, ग़ुलाम भी वहीं मौजूद था। ग़ुलाम को हुक्म दिया इसे लेके मेरे घर में आओ। लेके अपने घर पर आए, उसे खाना खिलाया, उसे सफ़र का पैसा भी दिया, और रवायतों में ये है कि उसके बाद वो फ़कीर क्या कह रहा था, कोई है जो इस हार को ले ले और मेरी ज़रूरत पूरी कर दे। सफ़र का ख़र्चा दिया, खाना खिलाया और कपड़ा भी दिया। जब उसे मिला तो उसने हार अम्मार के हवाले कर दिया। रवायतें बताती हैं कि वो तो चला गया, अम्मार ने वो हार उठाया, उसे इत्र में मुअत्तर किया और ले करके जनाबे सैयदा के दरवाज़े पर पहुँचे और आवाज़ दिया अस्सलामु अलैकुम या अहले बैत नबुवा, ऐ नबुवत के अहले बैत आप पर सलाम हो। जनाबे सैयदा दरवाज़े पर आईं, अम्मार क्या बात है? अम्मार कहते हैं शहज़ादी ये आपका हार आपको वापस करने आया हूँ, इसलिए कि आपने जिस मकसद से दिया था उस गरीब का मकसद पूरा हो गया, ये हमारी तरफ से तोहफ़ा रख लीजिए। जनाबे सैयदा ने वो हार ले लिया। अब अम्मार हंसने लगे। जनाबे सैयदा ने जब अम्मार के हंसने की आवाज़ सुनी, जनाबे सैयदा दरवाज़े के पीछे से पूछती हैं अम्मार हंस क्यों रहे हो? अम्मार कहते हैं मैं इस एक हार का मौजज़ा देख रहा हूँ, इस एक हार ने एक भूखे को, एक ऐसे इंसान को जो भूखा था उसे खाना भी खिला दिया, मुसाफिर था सफ़र का ख़र्चा भी पहुँचा दिया, लिबास की ज़रूरत थी लिबास भी दिलवा दिया, इस एक हार ने सारे काम कर दिए और उसके बाद फिर अपने मालिक के पास वापस पहुँच गया है। सलावत पढ़े मोहम्मद और आले मोहम्मद पर, अल्लाहुम्म सल्ली अला मुहम्मद। ये हज़रत अम्मार यासिर, रसूलल्लाह की वफ़ात हो गई। अम्मार ने अपनी आँखों से देखा कि अहले बैत का दरवाज़ा जलाया गया, अहले बैत का हक छीना गया, अमीरुल मोमिनीन की जगह पर दूसरे लोग आकर के बैठ गए, सब कुछ देखा है अम्मार ने। अहले बैत पर होता हुआ जुल्म देखते हैं और रोते हैं। दूसरी खिलाफत का ज़माना है, अम्मार को कूफे का गवर्नर बनाकर भेज दिया। अम्मार को बुलाया और कहा अम्मार रसूल के बड़े सहाबी हो, मैं तुम्हें कूफे का गवर्नर बनाकर भेजता हूँ। अम्मार अमीरुल मोमिनीन के मशवरे के बग़ैर कोई काम नहीं करते। अमीरुल मोमिनीन के बाद पास आए और आकर अर्ज़ करते हैं मौला मुझे कूफे भेजा जा रहा है, गवर्नर बनाकर भेजा जा रहा है। अमीरुल मोमिनीन फरमाते हैं चले जाओ, तुम्हारी वजह से कूफे के हालात अच्छे हो जाएंगे। चले गए कूफा, दूसरे खलीफा का इंतकाल हो गया, तीसरे खलीफा का ज़माना आया। जैसे ही ये आए, बस इन्होंने सारी जगहों से जितने भी गवर्नर थे और जो कोई भी ओहदेदार थे अलग अलग शहरों में, सबको हटाया और अपनी फैमिली वालों को बिठाना शुरू कर दिया। इन्होंने अम्मार को उनकी पोस्ट से, उनकी जगह से हटा दिया, गवर्नरी से हटा दिया,
और हुक्म दिया कि आप वापस आ जाएं, मदीने आ जाएं, मदीने में अपनी ज़िंदगी गुजारें, कूफे में रहने की ज़रूरत नहीं है। अम्मार वापस आ गए, अब सुनिएगा, जुमला सुनिएगा, जब अम्मार वापस आ गए तो ये हाकिम एक दिन मिले और कहते हैं, अम्मार तुम्हें अफसोस होगा ना कि कूफे से तुम्हें गवर्नरी से हटा दिया गया। अम्मार कहते हैं, जी नहीं, मुझे कोई अफसोस नहीं है, जब आपने गवर्नर बनाया था तब अफसोस था, अब हटा दिया तो मैं खुश हूँ। कहने लगे, क्यों? कहा, इसलिए क्योंकि जब आपने मुझे वहाँ भेजा था तो मुझे मजबूर होकर जाना पड़ा था, मैं अपने मौला से दूर हो गया था, जब आपने बुलाया तो आपका शुक्रिया कि आपने गवर्नरी ले ली, मुझे वापस बुला लिया, मैं अपने मौला की बारगाह में वापस आ गया हूँ। सलावात पढ़े मोहम्मद और आले मोहम्मद पर, अल्लाहुम्म सल्ली अला मोहम्मद। आप सोचिए, ऐसे चाहने वाले हैं जिन्हें कोई हुकूमत कोई पोस्ट नहीं चाहिए, बस अली का साथ चाहिए, अली की मोहब्बत में रहना चाहते हैं, अली के करीब रहना चाहते हैं, या ऐसे चाहने वाले हैं। इसलिए तो इन पर रसूलल्लाह ने इतना भरोसा किया है, इसीलिए तो इन्हें जन्नत की खुशखबरी दी है कि जन्नत तुम्हारा इंतज़ार कर रही है। आप सोचिए कितने अजीम शख्सियतें हैं ये। अब रवायतें बताती हैं, हज़रत अम्मार जब देखते हैं कि हाकिम रूलर जो उस वक्त के हैं मौला अली से पहले वाले, वो सारी दौलत सारा ख़जाना अपने फैमिली में ख़ानदान वालों में बांट रहे हैं, मिस्र से कुछ सोना आया इन्होंने अपनी बेटियों में बांट दिया, जो मुसलमानों का हक़ था अपनी फैमिली में अपनी बेटियों में बांट दिया। अब अम्मार से बर्दाश्त नहीं हुआ, अम्मार आ गए, एतराज़ किया, सवाल उठाया कि ये जो आपने किया ये सही नहीं किया, ये मुसलमानों का हक़ था, आप हर जगह अपनी फैमिली फैमिली फैमिली, ये सही बात नहीं है। आप जानते हैं फिर उसका नतीजा क्या हुआ, अम्मार ये कहकर मस्जिद चले गए, जो हाकिम है, मैं नाम नहीं लूँगा, हाकिम मस्जिद पहुँचे, अम्मार को ज़मीन पर गिराया, अपने ग़ुलामों से कहा इन्हें ज़मीन पर गिराओ, फिर अम्मार को मारना शुरू किया। आप सोचिए, रसूल का ये सहाबी जो अब बूढ़ा हो चुका है, रसूल का ये वो सहाबी जिसने बड़ी बहादुरी से रसूल के साथ जंगें की हैं, लेकिन अब बूढ़े हो चुके हैं, और रसूल की मस्जिद में रसूल की कब्र के करीब उसी सहाबी को जिस पर रसूल को इतना भरोसा था उसे पैरों से मार रहे हैं, खुद मार रहे हैं। हज़रत अम्मार बहुत ज़ख्मी हो गए। हज़रत अम्मार और बीबी उम्मे सलमा रसूलल्लाह की ज़ौजा, ये दोनों दूध शरीक भाई थे, भाई बहन थे। जब बीबी उम्मे सलमा को पता चला, फौरन अपने ग़ुलामों को भेजा कि जाओ जा कर के अम्मार को बचा कर ले करके आओ। रवायतें बताती हैं, अम्मार को लाया गया, जनाब उम्मे सलमा ने बहुत तसल्ली दी, दिलासा दिया, अमीरुल मोमिनीन को पता चला, दौड़े हुए आए और फिर जा कर के उस हाकिम को, हाकिम का मतलब हुकूमत करने वाला, हाकिम को जाकर के समझाया, डांटा कि तुमने क्या किया है, तुमने इतने बड़े इतने अजीम सहाबी रसूल पर जुल्म किया है। अजीज़ाने मोहतरम, हक़ वाले तो पसंद नहीं थे ना इन हाकिमों को कि जो हक़ बोलने वाले हों, और इस हक़ बोलने की इन्हें बड़ी कीमतें चुकानी पड़ी हैं इन सहाबियों को, इन मुहिब्बाने अहले बैत को। मेरा टॉपिक ही है असहाबे अहले बैत, ये बर्दाश्त नहीं कर पाते थे, कहीं कुछ गलत देखते थे। अब सुनिए, एक वक्त वो आया है कि जब ये हाकिम भी दुनिया से चले गए, अमीरुल मोमिनीन की खिलाफत का ज़माना है, शाम का हाकिम मुआविया मौला अली से जंग करना चाहता, जंग जमल में भी हज़रत अम्मार अमीरुल मोमिनीन के साथ साथ थे, जंग सिफीन में जो अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम और मुआविया के दरमियान जंग हुई है। आप जानते हैं इतना प्यार था अम्मार को अली से कि एक दिन किसी ने अम्मार के सामने मौला का तस्किरा करते हुए अली कह दिया। अम्मार जल्दी से उसके करीब आए और कहा कि मेरे मौला को अमीरुल मोमिनीन कह करके बुलाया करो, अली कहकर नहीं, मैंने रसूल से सुना है, रसूल ने फरमाया है कि अली मोमिनों के सरदार हैं। कितनी इज्जत कितना एहतराम था इनकी नज़र में अहले बैत का। रवायतें बताती हैं कि रसूलल्लाह ने अम्मार से कहा था, अम्मार मैं वो ज़माना देख रहा हूँ कि जब एक बागी गिरोह तुम्हें कत्ल करेगा, बगावत यानी जो इस्लाम से बगावत करने वाले रेबल्स हैं वो तुम्हें कत्ल करेंगे, तुम उस वक्त लोगों को जन्नत की तरफ बुला रहे होगे और वो गिरोह वो लोगों को जहन्नम की तरफ बुला रहे होंगे,
और फिर रसूल अल्लाह ने फरमाया था, अम्मार जब तुम्हें शहीद किया जाएगा, शहादत से पहले तुम्हारा जो आखिरी ग़िज़ा होगी, तुम्हारी जो आखिरी ग़िज़ा, तुम्हारा जो आखिरी फूड होगा, ग़िज़ा होगी, वो दूध होगा। दूध पियोगे और उसके बाद फिर तुम्हें कुछ खाना पीना नसीब नहीं होगा, तुम दुनिया से चले जाओगे। अब सुनिए, अमीर अल-मोमिनीन अलैहिस्सलाम रवायतें बताती हैं कि जब मौला अमीर अल-मोमिनीन अलैहिस्सलाम जंग के लिए तशरीफ़ ले गए, जंग सिफीन के लिए, हज़रत अम्मार को लश्कर के एक दस्ते का सिपे सालार बनाया है। अम्मार ने इस जंग में 600 मुनाफिकीन को, उससे भी ज़्यादा मुनाफिकीन को तह तह किया है, कत्ल किया है। अम्मार सोचिए, इस वक्त अम्मार की एज क्या है, 94 ईयर्स, 94 साल के बूढ़े, अहले बैत के चाहने वाले, मुहिब अहले बैत, एक जोश है, मोहब्बत अहले बैत इंसान के अंदर खुद ब खुद ताकत और असर ले आती है। अम्मार जंग कर रहे हैं, जिहाद कर रहे हैं। मुआविया का एक ग़ुलाम है जिसका नाम रवायतों में अबू दरदा लिखा हुआ है, इसको ये गुस्सा है कि अम्मार मुआविया से लड़ने क्यों आए हैं। इसने छुप करके एक नेज़ा मारा, अम्मार को लगा, अम्मार ज़ख्मी हुए, कुछ रवायतों में तलवार से हमला किया, अम्मार ज़ख्मी होकर के गिरे। अम्मार का अब जंगे सिफीन है, जंगे सिफीन है। जैसे ही अम्मार गिरे, मौला अमीर अल-मोमिनीन जो दूसरी तरफ जंग कर रहे थे, जल्दी से घोड़ा दौड़ाते हुए करीब आए। जब करीब आए तो देखा अम्मार का आखिरी वक्त है। अम्मार का सर अपनी गोद में रखा, अम्मार के ग़ुलाम ने देखा कि आखिरी वक्त है, प्यास से होंठ सूख रहे हैं। जल्दी से उसे कुछ समझ में ना आया, दूध लेकर के आ गया। जैसे ही दूध लेकर के आया, अम्मार के करीब जैसे ही दूध पहुँचा, अम्मार ने जुमला का, कद सदक रसूल अल्लाह, रसूल ने, मेरे नबी ने सच फरमाया था, अम्मार तेरी आखिरी ग़िज़ा दूध होगी। थोड़ा सा दूध पिया और उसके बाद मौला अमीर अल-मोमिनीन को आखिरी सलाम किया और दुनिया से तशरीफ़ ले गए। अमीर अल-मोमिनीन बड़ी देर तक अम्मार के गम में रोते रहे। ये हैं हज़रत अम्मार यासिर, जिनके हवाले से मैंने गुफ्तगू की, बहुत सारी बातें जो फिर कभी इंशाल्लाह आपकी खिदमत में अर्ज़ करूँगा। हज़रत अम्मार ऐसे आशिक़ अहले बैत, ऐसे चाहने वाले, पूरा घराना ही इस्लाम पर कुर्बान हो गया, माँ बाप भाई खुद सब, अल्लाह अल्लाह के रसूल और रसूल के अहले बैत पर घराना ही कुर्बान हो गया। अज़ीज़ान मोहतरम, ये वो सहाबी हैं जिन पर अहले बैत ने फ़ख्र किया है, फ़ख्र किया है, या ये वो सहाबी हैं, या वो सहाबी हैं जिन्हें करबला में, जिन पर हुसैन फ़ख्र कर रहे थे। अज़ीज़ान मोहतरम, रवायतें बताती हैं, एक सहाबी का मैं तस्करा करूँगा, वो भी एक सहाबी था, सहाबी तो था रसूल का, जिसका मैं अभी तस्करा करूँगा गम के बयान में, जिसका नाम है सहले साइदी। उससे पहले एक जुमला सुन लीजिए, असदारो अहले बैत को रसूल अल्लाह के बाद बड़ा सताया गया, बड़े जुल्म ढाए गए। हाँ, असदारो रवायतें बताती हैं कि इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम जब याद करते हैं तो ये कह करके रोते हैं ज़ियारत नाहिया में, मेरा सलाम हो करबला के उस शहीद पर जिसके बदन पर इतने घोड़े दौड़ाए गए कि इधर की पसलियाँ इधर चली गई, इधर की पसलियाँ इधर चली गई। फिर फरमाते, मेरा सलाम हो करबला की उस यतीम बच्ची पर जिसके मुंह पर इतने तमाचे करबला से कूफा, कूफे से शाम तक मारे गए कि उसके चेहरे का रंग बदलता रहा। हाँ सदारो, रवायतें बताती हैं कि इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम से किसी ने सवाल किया था, मौला किसी आलिम ने सवाल किया था, मौला आप बहुत रोते हैं, मौला ये बताइए करबला के किस शहीद को याद करके रोते हैं। इमाम ज़माना ने ख्वाब में आकर के आलिम दीन से बताया था कि मैं करबला के हर शहीद को बहुत याद करके रोता हूँ, लेकिन सबसे ज़्यादा उस वक्त रोता हूँ कि जब मैं सोच लेता हूँ कि वो फातिमा जहरा जिसका जनाजा रात के अंधेरे में उठाया गया था, उसकी बेटियों को दिन के उजाले में बेमखना और चादर कूफे और शाम के बाजारों में फिराया गया। हाँ ज़दारो, रवायतें बताती है, एक रवायत का जुमला सुनिए, सहले साइदी के हवाले से, ये रसूल का बूढ़ा सहाबी था, शाम में रहता था। हाँ ज़दारो, मैं मजलिस यहीं पर ख़त्म कर दूंगा। रवायतें बताती है कि जब अहले हरम का लुटा हुआ काफिला, ये
कूफे और शाम के बाज़ारों से गुज़रता हुआ दरबार यजीद के करीब पहुँच रहा था, शाम के बाज़ार से गुज़र रहा था। हाँ आज़ादारों, एक मकाम पर यह काफ़िला रुका हुआ था, काफ़िला रुका हुआ था, तमाशाइयों का एक हुजूम था। आज़ादारों, किसी ने इमाम ज़ैनुल आबिदीन को सलाम किया। इमाम ने अपना सर उठाया, अरे भाई तू कौन है, इस दुश्मनों के इलाके में हमें सलाम कर रहा है। सहल आगे बढ़े, रसूल के बूढ़े साहबी है और कहते हैं अस्सलामु अलैका यबना रसूलिल्लाह, नबी के बेटे आप पर सलाम हो, मैं आपके जद रसूल अल्लाह का साहबी हूँ, मेरा नाम सहल साइदी है। आज़ादारों, सहल आगे बढ़े, मौला कोई हाजत हो तो बताइए। इमाम ज़ैनुल आबिदीन फरमाते सहल, अगर कोई हाजत पूरी करना चाहता है, अगर हमारी कुछ मदद करना चाहता है, कहता हाँ हाँ मौला, आपके जद रसूल के मुझ पर बड़े एहसान हैं, आपके जद अमीरुल मोमिनीन के बड़े एहसान हैं, बताइए मैं कोई खिदमत करूँ। हाँ ज़दारो, इमाम फरमाते सहल सहल, बस इतना कर दे कि इन दुश्मनों से कह दे कि ये जो सर नोके नेजा पर है, ये बीबियों के साथ साथ है, इन दुश्मनों से कह दे कि ये सर आगे लेकर चले जाएं, ताकि ये तमाशाई जो तमाशा देख रहे हैं, ये सरों को देखे, मेरी भुबियों के खुले हुए सरों को ना देखे। आज़ादारो, फिर फरमाया सहल, कहते मैं आगे बढ़ा, मैंने अजीब मंजर देखा, मैंने देखा इमाम ज़ैनुल आबिदीन के गले में जो लोहे का तोक था उसमें कांटे ऐसे निकले हुए थे जैसे कीले निकली हुई हो। मैंने देखा इमाम ज़ैनुल आबिदीन के गले में एक कांटे की वजह से ऐसा जख्म है जिससे खून टपक रहा है, मुझसे देखा ना गया, मैं अपना चेहरा फेर कर जाने लगा। एक बीबी ही मैंने देखा, एक बीबी है जो तड़प तड़प के रो रही है। मैं आगे बढ़ा, मैंने पूछा है बीबी आप कौन है, जुमला सुनिएगा, मजलिस खत्म कर रहा हूं, आप कौन है। बीबी कहती है मैं अली की बेटी उम्मे कुलसूम हूं। सहल कहते हैं शहजादी मैं बूढ़ा हूँ, सहाबी रसूल हूँ, बताइए कोई खिदमत करूँ। बीबी फरमाती है सहल अगर कुछ करना है तो बस इतना कर दे कि कुछ चादरों का इंतजाम कर दे, ये तब चारों तरफ तमाशाई है, हमारे रसूल है। सहल कहता है मैं अपने कबीले में आया, औरतों को बताया, औरतों ने चादरें पेश कर दी, मैं चादर लेकर आया, बीबियों को देना शुरू किया। अरे काश मैं चादरें न देता, चकाश चादरें न देता, जब मैं चादरें दे रहा था शिमर की नजर पड़ गई, आवाज देता है ऐ सनान इब्ने अनस आगे बढ़ो, ऐ खूली आगे बढ़ो, इन बीबियों को ताजियाने मार मार कर चादरें वापस छीन लो। सहेल कहता मैंने देखा ताजियाने पड़ने लगे, चादरें छीन ली गई, काश मैं चादरें न लाता तो नबी की बेटियों को मेरे सामने ताजियाने न मारे जाते। अला लानतुल्लाहि अलल कौमि ज़ालिमीन वसयअलमुल्लज़ीना ज़लमू अय्यमन क़ल्बी यन्क़लिबून मातमे हुसैन। असगर को लेके गोद में कहती है करबला, ये वो अली है जिसको कभी घर नहीं मिला, ये वो अली है जिसको कभी घर नहीं मिला, ये वो अली है जिसको कभी घर के गरीब मुसाफिर को सौंप के कहने लगे हुसैन ये कब्रे सगीर से रखना जरा ख्याल मेरे तिश्ना काम का, ये वो अली है जिसको कभी कभी घर नहीं मिला।
دل میں ہے یہ کسک شغرا تمہاری گود سے آغوش قبر تک بسلر کو موت نے کہیں رکنے نہیں دیا یہ وہ علی ہے جس کو کبھی تھی ڈھلتا ہے دن ہو رہی ہے شام جھولے میں لوٹ آئے گا شاید وہ تشنہ کام لیکن غضب ہوا کہ وہ جھولا بھی جل گیا یہ وہ علی ہے جس کو کبھی شہر کوفہ کی بازار شام میں شیریں کے گھر کبھی کبھی دربار شام میں مرنے کے بعد بھی علی اصغر سفر میں تھا یہ وہ علی ہے جس کو کبھی سر کو یاس سے بس تکتے رہتے تھے پھر خون رو کے سید سجاد کہتے تھے میں وہ علی ہوں جس کا بھرا گھر اجڑ گیا یہ وہ علی ہے جس کو کبھی جو غریبوں کا کاروان مڑ مڑ کے کہتی جاتی تھی ایک خالی گود ماں رکھیو سنبھال کر اسے اے عرض نینوا یہ وہ علی ہے جس کو کبھی سے کوئی سنا پر اٹھا نہ لے لپٹا ہوا ہے اب بھی وہ سینے سے باپ کے رو رو کے کہہ رہی ہے تکلم یہ کربلا یہ وہ علی ہے جس کو کبھی اللهم صل على محمد وآل محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا نبي الله السلام عليك يا أمير المؤمنين السلام عليك يا فاطمة الزهراء
سيدتي نساء العالمين السلام عليك يا أبا محمد الحسن المجتبى السلام عليك يا حسين ابن علي الشهيد بكربلاء السلام عليك يا علي ابن الحسين زين العابدين السلام عليك يا محمد ابن باقر علوم النبيين السلام عليك يا جعفر ابن محمد الصادق السلام عليك يا موسى ابن جعفر الكاظم السلام عليك يا علي ابن موسى الرضا المرتضى السلام عليك يا محمد ابن علي التقي الجواد السلام عليك يا علي ابن محمد النقي الهادي السلام عليك يا حسن ابن علي العسكري السلام عليك يا حجة القائم يا صاحب العصر والزمان الأمان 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 من فتن الزمان السلام عليك يا شريك القرآن كعبة الإيمان إمامنا وإمام الإنس والجان عجل الله تعالى فرجك وسهل الله تعالى مخرجك وظهور الأمر ورحمة الله اللهم صل على